हाय एवरीवन, वेलकम टू माय चैनल जहाँ पर हम बात करते हैं आपकी प्रेगनेंसी के बारे में और आपके बच्चों के बारे में। तो लास्ट वीक मैंने एक वीडियो दिखाई थी जिसमें बताया था कुछ होम रेमेडीज़ जो कोल्ड एंड कफ के लिए आप अपने बच्चे के लिए ट्राई कर सकते हैं। आज मैं दिखा रही हूँ एक काढ़े की रेसिपी जिसमें मैं अदरक तुलसी का काढ़ा बना रही हूँ एंड फिर बात करेंगे उस काढ़े से रिलेटेड। तो पहले रेसिपी देख लेते हैं। काढ़ा बनाने के लिए मैंने ले लिए हैं 6 से 7 तुलसी के पत्ते, एक छोटा पीस अदरक का जिसे मैंने बारीक पीस लिया है, एक स्मॉल पिंच ऑफ हल्दी एंड एक लौंग। अगर आपके बच्चे को ज़्यादा सर्दी है तो आप काली मिर्च भी इंक्लूड कर सकते हैं। इसके अलावा मुझे रिक्वायरमेंट है पानी की, तो मैंने यहाँ पर ले लिया है 1 गिलास से थोड़ा कम पानी। मैं पैन में पानी डाल रही हूँ। मेरा पैन अभी मीडियम फ्लेम पर है। अब मैं इसमें अपने सारे इंग्रेडिएंट्स मिक्स कर दूंगी। लौंग को मैं तोड़कर डाल रही हूँ ताकि उसका फ्लेवर ज़्यादा आए। अभी हम इस काढ़े में हल्दी इंक्लूड नहीं करेंगे। जब अच्छे से उबाल आ जाएगा तब हम इसमें हल्दी ऐड करेंगे। ये देखिए, अब मेरा काढ़े में उबाल आ गया है। मैं इसमें हल्दी ऐड कर देती हूँ और इसको अच्छे से मिक्स कर देती हूँ। अब मेरा काढ़ा हो गया है रेडी। इसको हम ठंडा कर लेते हैं। अब इस ठंडे काढ़े को मैं छान लेती हूँ। अभी मेरा काढ़ा पीने के लिए रेडी है। तो ये तो हो गई काढ़ा बनाने की रेसिपी। अब हम बात करते हैं कि इसको आपको अपने बच्चे को कैसे देना है। मैंने इस काढ़े की बनाने की रेसिपी के टाइम पर ना मैंने इसमें कुछ शुगर ऐड किया है, ना ही मैंने इसमें सॉल्ट ऐड किया है। तो अब क्वेश्चन आता है कि आप इसको अपने बच्चे को कैसे देंगे। अगर ये काढ़ा आपने 1 साल से छोटे बच्चे के लिए बनाया है तो आप इसमें शुगर भी ऐड नहीं कर सकते, ना हनी ऐड कर सकते। जनरली डॉक्टर बोलते हैं 1 साल से छोटे बच्चे को ना हनी देना है ना शुगर देना है। जब भी आप अपने बच्चे को काढ़ा दें तो पहले हल्का सा इसको गुनगुना गर्म कर ले। उसमें आप डाल दीजिए थोड़ा सा गुड़, क्योंकि जो ये काढ़ा है अदरक और तुलसी का तो थोड़ी सी जलन पैदा करता है, तो बच्चा हो सकता है इसको रो फॉर्म में रिफ्यूज कर दे। तो आप इसमें थोड़ा सा गुड़ डाल दीजिए और गुड़ डालने से थोड़ा टेस्ट बेटर हो जाता है। आप अपने बच्चे को दे सकते हैं। ग्लास से लेता है, ग्लास से, कटोरी से, चम्मच से। अगर कुछ भी नहीं लेता तो आप ड्रॉपर से दीजिए। मैं अपने शिवाय को ड्रॉपर से देती हूँ एंड बहुत को ईजिली इसको ले लेता है। अगर ये काढ़ा आप 1 साल से बड़े बच्चे को देना चाह रहे हैं तो आप इसमें शुगर की जगह हनी ऐड कीजिए। हनी बहुत अच्छा होता है। जिंजर और हनी का कॉम्बिनेशन बहुत अच्छा बोला जाता है कोल्ड कफ के लिए। तो आप हनी ऐड कीजिए एंड जिस तरह से बच्चा लेता है, चम्मच से लेता है, कटोरी से लेता है, उस तरह से दीजिए। मैं शिवाय को ड्रॉपर से देती हूँ क्योंकि 1 साल से बड़े बच्चों के लिए जब डॉक्टर दवाई रिकमेंड करते हैं तो बोलते हैं कि एक टाइम में 4 ml देना है। तो मैं इस काढ़े को भी इसी तरह से 4 ml वाली फॉर्म में शिवाय को देती हूँ एंड दिन में 3 से 4 बार देना है। तो आप देखेंगे बच्चे की जो कोल्ड एंड कफ की प्रॉब्लम है वो ठीक हो जाएगी। ऐसा नहीं है कि जब बच्चे को कोल्ड एंड कफ हो गया है आप तभी इस काढ़े को दे सकते हैं। अगर सर्दी का मौसम है एंड आपको लग रहा है कि बच्चा जल्दी कोल्ड एंड कफ पकड़ लेता है तो बिना कोल्ड एंड कफ के भी आप ये काढ़ा रेगुलर इंटरवल्स पे बच्चे को पिलाइए। आप देखेंगे कि बच्चे को सर्दी जुकाम इतना इजीली नहीं होगा। इसी तरह से जो ये रेसिपी मैंने बनाई है ये सिर्फ छोटे बच्चों के लिए नहीं है। अगर आप बड़े हैं, आप मेरी वीडियो देख रहे हैं तो आप भी अपने कोल्ड एंड कफ के लिए ये काढ़ा यूज कर सकते हैं। मैं अपनी बात करूँ तो जब मेरे को कोल्ड एंड कफ होता है तो ये काढ़ा मैं भी पीती हूँ शिवाय के साथ एंड मुझे तो बहुत अच्छा लगता है। तो अगर आपको रेसिपी अच्छी लगी है, कोल्ड एंड कफ है, तो ट्राई कर लीजिए इस रेसिपी को। वीडियो अच्छा लगा लाइक कर लीजिए। नए हैं मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा फैमिली फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए, बेल आइकन प्रेस कीजिए ताकि नेक्स्ट टाइम कोई नई वीडियो बनाऊँ आप उसे सबसे पहले देख सके। आप मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हैं, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी। थैंक्स फॉर वॉचिंग।